जब भी हमारी नाक में धूल, पोलन या कोई इरिटेंट चला जाता है, तो बॉडी का एक ऑटोमेटिक रिएक्शन ट्रिगर होता है, स्नीज यानी छींक। ये एक डिफेंस मैकेनिज्म है जिसमें हमारी बॉडी फोर्सफुली हवा को बाहर निकलती है ताकि वो इरिटेंट नाक के अंदर ना जा सके। और कभी-कभी ब्राइट लाइट देखते ही भी छींक आती है। अ, इससे कहते हैं फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स। सो नेक्स्ट टाइम जब छींक आए समझ जाओ तुम्हारी बॉडी अपना काम परफेक्टली कर रही है।